दोस्तों, राजा रानी चोरी करने आते हैं, उनको सिलेंडर दिख जाता है तो सिलेंडर राजा उठाने लगता नहीं उठा पाता, फिर दोनों लोग मिलकर खींचते हैं, तभी सिलेंडर फट जाता है तो टायर उड़कर जाकर इधर दो लोग इश्क लड़ा रहे होते हैं, तभी टायर कार पर गिरता है तो दोनों लोग इधर उधर गिर जाते हैं। पास में मोहन का हैप्पी बर्थडे मना रहे होते हैं, तभी टायर जाकर काउंटर के लग जाता है, सब लोग काउंटर लेकर पीछे पानी में गिर जाते हैं, तब मोहन डूबने लगता है और इधर राजा रानी और पड़ोस के लोग सब लोग घायल हो जाते हैं। दूसरी तरफ जितेंद्र का कार पीछा कर रही होती, तभी जितेंद्र बांका फेंक कर मारता है, टायर के लग जाता है तो कार अपना कंट्रोल खो देती है, तो जाकर पेड़ से टकरा जाती है, तभी पेड़ जाकर एक पापड़ बेचने वाले के ऊपर गिर जाता है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब करें।